नमस्कार दोस्तों, गैजेट्स.शिक्षा वेबसाइट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूँगा बेस्ट डबल डोर रेफ्रिजरेटर अंडर 25,000 रुपीज़, 20,000 से 25,000 रुपये के प्राइस रेंज में बढ़िया फ्रिज। दोस्तों, इस प्राइस रेंज में अभी एक बढ़िया फ्रिज आता है सैमसंग ब्रांड का। सैमसंग ब्रांड के इस फ्रिज की अभी की कीमत है मार्केट में 24,990 रुपये। 25,000 रुपये से कम कीमत में यह फ्रिज वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शंस है मार्केट में। दोस्तों, सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया फ्रिज के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए गैजेट्स.शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहाँ आपको इस बढ़िया फ्रिज का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया डबल डोर रेफ्रिजरेटर के खास टेक्निकल फीचर्स। इसमें दिया गया है डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, यानी कि इसमें डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर है। और डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर का फ़ायदा यह होगा, इसको सर्विस की ज़रूरत कम पड़ेगी, इसका पावर कंजम्पशन कम होगा और यह सालों साल तक काम कर पाएंगे बिना किसी कंपोनेंट को बदले। दोस्तों, रेफ्रिजरेटर के मुख्यतः दो हिस्से होते हैं, फ्रीजर और फ्रिज। फ्रीजर वाले हिस्से का तापमान काफ़ी कम होता है, 0 डिग्री से भी कम। वहीं फ्रिज वाला हिस्सा रेफ्रिजरेटर में नीचे का हिस्सा होता है और इसमें आप ऐसी चीज़ें रखते हैं जिसे आपको 1 से 7 दिन तक सुरक्षित रखना है। दोस्तों, सैमसंग ब्रांड का यह डबल डोर रेफ्रिजरेटर एक कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर है, यानी कि आप इसके फ्रीजर वाले हिस्से को, जिसका इस्तेमाल सामान्यतः कम होता है, आप उसको फ्रिज में भी बदल सकते हैं अगर फ्रिज वाले हिस्से में जगह कम पड़ जाए तो। सैमसंग ब्रांड के इस डबल डोर फ्रिज का दो बढ़िया फीचर है, पावर फ्रिज और पावर कूल। और ये दोनों फीचर खास मौक़ों पे काफ़ी काम आते हैं, जैसे कि अगर गेस्ट घर में आ जाए तो। पावर फ्रिज के द्वारा 30% फास्टर आइस क्यूब्स बनते हैं। वहीं पावर कूल का इस्तेमाल आप करेंगे सैलड और जूस को तेज़ी से चिल करने के लिए। दोस्तों, सैमसंग ब्रांड का यह हैवी ड्यूटी रेफ्रिजरेटर ज़्यादा कैपेसिटी होने के बावजूद काफ़ी कम बिजली खपत करेगा, क्योंकि इसमें दिया गया है 4 स्टार एनर्जी रेटेड पावर सिस्टम और साथ ही इसमें दिया गया है एनर्जी सेविंग डोर अलार्म। अगर गलती से फ्रिज का डोर खुला छूट जाए तो अलार्म के द्वारा बताया जाएगा। इस डबल डोर फ्रिज के कूलिंग सिस्टम है मल्टी फ्लो, और जिसके द्वारा मिलता है ऑल राउंड कूलिंग। सैमसंग ब्रांड देती है अपनी इस बढ़िया डबल डोर फ्रिज पर 1 साल की वारंटी पूरे यूनिट पर और 9 साल की अतिरिक्त वारंटी कंप्रेसर पर। दोस्तों, सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया डबल डोर फ्रिज के खास टेक्निकल फीचर्स जानने के बाद अब आइए जानते हैं इसके इंटीरियर के बारे में। इसमें दिए गए हैं 3 शेल्फ्स, इजी स्लाइड शेल्फ एंड 4 डोर पॉकेट्स। इसमें आपको मिलेंगे वेजिटेबल फ्रूट बास्केट, मॉइस्ट फ्रेश जोन, बिग बॉटल गार्ड, डिओड्राइजर, LED लाइट, फ्रिज रूम कंपार्टमेंट फॉर डेयरी प्रोडक्ट्स। फ्रीजर वाले हिस्से में होगा आइस मेकर ट्विस्ट, 1 शेल्फ एंड 2 डोर पॉकेट्स। तो दोस्तों, सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया डबल डोर रेफ्रिजरेटर के खास टेक्निकल फीचर्स प्लस इंटीरियर डिटेल्स जानने के बाद अब आइए जानते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स। इसका पहला प्रो फीचर है कि इसमें आपको मिलेंगे फास्ट कूलिंग। इस रेफ्रिजरेटर को खास बनाता है सैमसंग ब्रांड का सिग्नेचर टेक्नोलॉजी, पावर कूलिंग एंड पावर फ्रीजिंग। इसका ऑपरेशन लेस नॉइसी है, यह कन्वर्टेबल है और इसका पावर कंजम्पशन काफ़ी कम है। जहाँ तक कॉन्स की बात है, मुझे इसमें कोई कॉन्स नहीं नज़र आया, सब कुछ ठीक है इस डबल डोर फ्रिज का। दोस्तों, साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर के तुलना में डबल डोर और ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर ज़्यादा बढ़िया होता है और एक ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर के तुलना में एक कन्वर्टेबल डबल डोर फ्रिज ज़्यादा बढ़िया होता है। बहुत सारे अवेलेबल रेफ्रिजरेटर मॉडल की तुलना करने के बाद मेरी टीम ने सेलेक्ट किया है यह सैमसंग डबल डोर फ्रिज। यह बेस्ट है क्योंकि इसमें है डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर, 4 स्टार एनर्जी रेटेड पावर सिस्टम, यह कन्वर्टेबल है और यह एक सैमसंग ब्रांड का प्रोडक्ट है। यह छोटे से मध्यम आकार के परिवार के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आप इसमें 1 घंटे से लेकर के 1 महीने तक के लिए ज़रूरत के खाने योग्य चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। अगर अचानक गेस्ट आ जाए तो सैमसंग ब्रांड के इस डबल डोर फ्रिज का
पावर कूल और पावर फ्रीज टेक्नोलॉजी काफ़ी काम आएगा और इन दोनों टेक्नोलॉजी के कारण यह रेफ्रिजरेटर 30% फास्टर कूलिंग एंड फ्रीजिंग करता है। दोस्तों सैमसंग ब्रांड के इस बढ़िया डबल डोर फ्रिज को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।